नमस्कार। मैं डॉक्टर वेद प्रकाश कहानीमाला चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। कहानीमाला चैनल पर पिछले लंबे समय से यह निरंतर मांग थी कि इस चैनल पर कामायनी जैसी कालजयी रचना का भी वाचन किया जाए। उसी श्रृंखला में आज मैं आपके लिए कहानीमाला में लेकर आया हूं जयशंकर प्रसाद की महत्वपूर्ण रचना कामायनी। कामायनी वर्ष 1935 में लिखी गई रचना है। इसके कथानक का आधार प्राचीन आख्यान है जिसके अनुसार भौतिकता और विलासिता की चरम सीमा सृष्टि में प्रलय के रूप में सामने आती है। मनु और श्रद्धा के संयोग से मानव सभ्यता का पुनः परिवर्तन होता है। कामायनी में जीवन के अनेक पक्ष समन्वित हैं। मनु के माध्यम से जयशंकर प्रसाद ने मानव के मनोजगत के विविध पक्ष उनको उद्घटित करने का प्रयास किया है। कामायनी में उन्होंने यंत्र और तर्क पर आधारित समाज के चित्रण के साथ साथ शैव दर्शन की भी अभिव्यक्ति की है। रचना में कुल 15 सर्ग हैं जिनके नाम सांकेतिक हैं। चिंता से आरंभ हुई चिंतन की यह यात्रा अंततः आनंद में परिणत होती है। तो आइए आज कहानीमाला में वाचन करते हैं जयशंकर प्रसाद की कामायनी का। सर्ग 1 चिंता। हिमगिरी के उत्तुंग शिखर पर बैठ शिला की शीतल छाह एक पुरुष भीगे नैनों से देख रहा था प्रलय प्रवाह। नीचे जल था, ऊपर हिम था, एक तरल था एक सघन, एक तत्व की ही प्रधानता कहो उसे जड़िया चेतन। दूर दूर तक विस्तृत था हिम, स्तब्ध उसी के हृदय समान, नीरवता सी शिलाचरण से टकराता फिरता पवमान। तरुण तपस्वी सा वह बैठा, साधन करता सुर शमशान, नीचे प्रलय सिंधु लहरों का होता था सकरुण अवसान। उसी तपस्वी से लंबे थे देव दारू 2-4 खड़े, हुए हिम ध्वल जैसे पत्थर बनकर ठिठुरे रहे अड़े। अवयव की दृढ़ मांसपेशियां ऊर्ज स्वित था वीर्यापार, स्फीत शिराएं स्वस्थ रक्त का होता था जिनमें संचार। चिंता कातर वदन हो रहा पौरुष जिसमें ओतप्रोत, उधर उपेक्षा में यौवन का बहता भीतर मधुमय स्रोत। बंधी महावट से नौका थी सूखे में अब आन पड़ी, उतर चला था वह जल प्लावन और निकलने लगी मही। निकल रही थी मर्म वेदना करुण विकल कहानी सी, वहां अकेली प्रकृति सुन रही हंसती सी पहचानी सी। ओ चिंता की पहली रेखा अरी विषुवन की व्याली, ज्वालामुखी स्फोट के भीषण प्रथम कंप सी मतवाली। हे अभाव की चपल बालिके री ललाट की खल रेखा, हरी भरी सी दौड़ धूप ओ जल माया की चल रेखा। इस गृह कक्षा की हलचल सी तरल गरल की लहू लहरी, जरा अमर जीवन की और न कुछ सुनने वाली बहरी। अरी व्याधि की सूत्रधारणी, अरी आधि मधुमय अभिशाप, हृदय गगन में धूम केतु सी, पुण्य सृष्टि में सुंदर पाप। मनन करावेगी तू कितना उस निश्चिंत जाति का जीव, अमर मरेगा क्या तू कितनी गहरी डाल रही है नींव। आह घिरेगी हृदय लह लहे खेतों पर कर काघन सी, छिपी रहेगी अंतरतम में सबके तू निगूढ़ घन सी। बुद्धि मनीषा मति आशा, चिंता तेरे हैं कितने नाम, अरे पाप है तू जा चल जा यहां नहीं कुछ तेरा काम। विस्मृति आ अवसाद घेर ले, नीरवते बस चुप कर दे,
चेतनता चल जा जड़ता से, आज शून्य मेरा भर दे। चिंता करता हूं मैं जितनी उस अतीत की उस सुख की, उतनी ही अनंत में बनती जाती हैं रेखाएं दुख की। आह स्वर्ग के अग्रदूत तुम असफल हुए विलीन हुए, भक्षक या रक्षक जो समझो केवल अपने मीन हुए। अरे आंधियो ओ बिजली की दीवार रात्रि तेरा नर्तन, उसी वासना की उपासना वह तेरा प्रत्यावर्तन। मणि दीपों के अंधकार में अरे निराशापूर्ण भविष्य, देव दंभ के महामेघ में सब कुछ ही बन गया हविष्य। अरे अमरता के चमकीले पुतलों तेरे वे जयनाद, कांप रहे हैं आज प्रतिध्वनि बनकर मानो दीन विषाद। प्रकृति रही दुर्जय पराजित हम सब थे भूले मद में, भोले थे हाँ तिरते केवल सब विलासिता के नद में। वे सब डूबे उनका वैभव बन गया पारावार, उमड़ रहा था देव सुखों पर दुख जलधि का नाद अपार। वह उन्मत्त विलास हुआ क्या, स्वप्न रहा या छलना थी, देव सृष्टि की सुख विभावरी ताराओं की कलना थी। चलते थे सुरभित अंचल से जीवन के मधुमय निश्वास, कोलाहल में मुखरित होता देव जाति का सुख विश्वास। सुख केवल सुख का वह संग्रह केंद्रीभूत हुआ इतना, छाया पथ में नव तुषार का सघन मिलन होता जितना। सब कुछ थे स्वायत्त विश्व के बल वैभव आनंद अपार, उद्वेलित लहरों सा होता उस स्मृति का सुख संचार। कीर्ति दीप्ति शोभा थी नचती अरुण किरण सी चारों ओर, सप्त सिंधु के तरल कणों में द्रुमदल में आनंद विभोर। शक्ति रही हाँ शक्ति प्रकृति थी, पदतल में विनम्र विश्रांत, कांपती धरती उन चरणों से होकर प्रतिदिन ही आक्रांत। स्वयं देव थे हम सब तो फिर क्यों न विशृंखल होती सृष्टि, अरे अचानक हुई इसी से कड़ी आपदाओं की वृष्टि। गया सभी कुछ गया मधुरतम सुरबालाओं का श्रृंगार, उषा ज्योत्सना सा यौवन स्मित मधुप सदृश निश्चिंत विहार। भरी वासना सरिता का वह कैसा था मदमत प्रवाह, प्रलय जलधि में संगम जिसका देख हृदय था उठा कराह। चिर किशोर वह नित्य विलासनी सुरभित जिससे रहा दिगंत, आज तिरोहित हुआ कहाँ वह मधु से पूर्ण अनंत बसंत। कुसुमित कुंजों में वे पुलकित प्रेमालिंगन हुए विलीन, मौन हुई हैं मूर्छित ताने और न सुन पड़ती वह बीन। अब न कपोलों पर छाया सी पड़ती मुख की सुरभित भाप, और भुज मूलों में स्थिल वसन की व्यस्त न होती है अब माप। कंकण कवर्णित रणित नुपुर थे हिलते थे छाती पर हार, मुखरित था कलरव गीतों में स्वर लय का होता अभिसार। सौरभ से दिगंत पूरित था अंतरिक्ष आलोक अधीर, सब में एक अचेतन गति थी जिससे पिछड़ा रहे समीर। वह अनंत पीड़ा अनुभव सा अंग भंगियों का नर्तन, मधुकर के मरंद उत्सव सा मंदिर भाव से आवर्तन। सुरा सुरभिमय बदन अरुण वे नयन भरे आलस्य अनुराग, और कल कपोल था जहां बिछलता कल्प वृक्ष का पीत पराग। निकल विकल वासना के प्रतिनिधि वे सब मुरझाए चले गए, आह जले अपनी ज्वाला से फिर वे जल में गले गए। अरी उपेक्षा भरी अमरते अरी अतृप्ति निर्बाध विलास, द्विधा रहित अपल्क नैनों की भूख भरी दर्शन की प्यास। बिछुड़े तेरे सब आलिंगन पुलक स्पर्श का पता नहीं, मधुमय चुंबन कातरताएं आज न मुख को सता रही। रतन शोध के वातायन जिनमें आता मधुमंद समीर, टकराती होगी अब उनमें तिमिलंगों की भीड़ अधीर।
देव कामनी के नैनों से जहां नील नलिनों की सृष्टि होती थी, अब वहां हो रही प्रलय कारणि भीषण वृष्टि। वे अम्लान कुसुम सुरभित मणि रचित मनोहर मालाएं, बनी श्रृंखला जकड़ी जिनमें विलासिनी सुरबालाएं। देव यजन के पशु यज्ञों की वह पूर्णाहुति की ज्वाला, जल निधि में बन जलती कैसी आज लहरियों की माला। उनको देख कौन रोयायों, उनको देख कौन रोयायों, अंतरिक्ष में बैठ अधीर, व्यस्त बसने लगा अश्रुमय यह प्रालेय हलाहल नीर। हाहाकार हुआ क्रंदन में कठिन कुलिश होते थे चूर, हुए दिगंत बधिर भीषण रव बार बार होता था क्रूर। दिगदाहों से धूम उठे या जलधर उठे क्षितिज तट के, सघन गगन में धूम प्रकंपन झंझा के चलते झटके। अंधकार में मलिन मित्र की धुंधली आभा लीन हुई, वरुण व्यस्त थे घनी कालिमा स्तर स्तर जमती पीन हुई। पंचभूत का भैरव मिश्रण शंपाओं के शकल निपात, उल्का लेकर अमर शक्तियां खोज रही ज्यों खोया प्रात। बार बार उस भीषण रव से कंपती धरती देख विशेष, मानो नील व्योम उतरा हो आलिंगन के हेतु अशेष। उधर गरजती सिंधु लहरियां कुटिल काल के जालों सी, चली आ रही फैन उगलती फन फैलाए व्यालों सी। और धंसती धरा धधकती ज्वाला, ज्वाला मुखियों के निश्वास, और संकुचित कर्म सह उसके अवयव का होता था हराश। सबल तरंगा घातों से उस क्रुद्ध सिंधु के विचलित सी, और व्यस्त महाकच्छप सी धरणी ऊभ चूभ थी विकलित सी। बढ़ने लगा विलास वेग सा वह अति भैरव जल संघात, तरल तिमिर से प्रलय पवन का होता आलिंगन प्रतिघात। वेला क्षण क्षण निकट आ रही क्षितिज क्षीण फिर लीन हुआ, उद्धि डुबाकर अखिल धरा को बस मर्यादाहीन हुआ। कर का क्रंदन करती गिरती और कुचलना था सबका, पंचभूत का यह तांडव में नृत्य हो रहा था कब का। एक नाव थी और न उसमें डांडे लगते या पतवार, तरल तरंगों से उठ गिरकर बहती पगली बारंबार। लगते प्रबल थपेड़े धुंधले तट का था कुछ पता नहीं, कातरता से भरी निराशा देख नियति पथ बनी वही। लहरें व्योम चूमती उठती, चपलाएं असंख्य नचती, गरल जलद की छड़ी झड़ी में बूंदे निज संस्कृति रचती। चपलाएं उस जलधि विश्व में स्वयं चमत्कृत होती थी, जो विराट तांडव ज्वालाएं खंड खंड हो रोती थी। जलनिधि के तलवासी जलचर विकल निकलते उतराते, हुआ विलोड़ित ग्रह तब प्राणी कौन कहां कब सुख पाते। घनीभूत हो उठे पवन फिर श्वासों की गति होती रुद्ध, और चेतना थी बिलखाती दृष्टि विफल होती थी क्रुद्ध। उस विराट आलोडन में ग्रह तारा बुध बुध से लगते, प्रखर प्रलय पावस में जगमग ज्योतिर्रंगणों से जगते। प्रहर दिवस कितने बीते अब इसको कौन बता सकता, इनके सूचक उपकरणों का चिन्ह न कोई पा सकता। काला शासन चक्र मृत्यु का कब तक चला न स्मरण रहा, महामत्स्य का एक चपेटा दीन पोत का मरण हुआ। किंतु उसी ने ला टकराया उस उत्तरगिरी के सिर से, देव सृष्टि का ध्वंस अचानक श्वास लगा लेने फिर से। आज अमरता का जीवित हूं मैं, वह भीषण जर्जर दंभ, आह सर्ग के प्रथम अंक का अधम पात्र में सा विषकंभ। ओ जीवन की मरु मरीचिका, कायरता के अलस विषाद, अरे पुरातन अमृत आगति में मोह मुग्ध जर्जर अवसाद। मौन नाश विध्वंस अंधेरा, शून्य बना जो प्रकट अभाव, वही सत्य है अरि अमरते, तुझको यहां कहां अब ठाव।
मृत्यु अरे चिरनिंद्रे, तेरा अंक हिमानी सा शीतल, तू अनंत में लहर बनाती काल जलधि की सी हलचल। महानृत्य का विषम सम अरे अखिल स्पंदनों की तू माप, तेरी ही विभूति बनती है सृष्टि सदा होकर अभिशाप। अंधकार के अट्टहास से मुखरित सतत चिरंतन सत्य, छिपी सृष्टि के कण कण में तू यह सुंदर रहस्य है नित्य। जीवन तेरा शुद्र अंश है व्यक्त नील घनमाला में, और सो दामिनी संधि सा सुंदर क्षण भर रहा उजाला में। पवन पी रहा था शब्दों को निर्जनता की उखड़ी सांस, टकराती थी दीन प्रतिध्वनि बनी हिम शिलाओं के पास। धू धू करता नाच रहा था अनस्तित्व का तांडव नृत्य, आकर्षण विहीन विद्युत कण बने भारवाही थे भृत्य। मृत्यु सदृश शीतल निराश ही आलिंगन पाती थी दृष्टि, परम व्योम से भौतिक कण सी घने कुहासे की थी वृष्टि। वाष्प बना उड़ता जाता था या वह भीषण जल संघात, सौर चक्र में आवर्तन था प्रलय निशा का होता प्रात। चिंता सर्ग का यहां समापन होता है। आइए दूसरा सर्ग आरंभ करते हैं। आशा। उषा सुनहले तीर बरसती जय लक्ष्मी सी उदित हुई, उधर पराजित काल रात्रि भी जल में अंतर्निहित हुई। वह विवर्ण मुख त्रस्त प्रकृति का आज लगा हंसने फिर से, वर्षा बीती हुआ सृष्टि में शरद विकास नए सिर से। और नव कोमल आलोक बिखरता हिम सृष्टि पर भर अनुराग, और सित सरोज पर क्रीड़ा करता जैसे मधुमय पिग पराग। धीरे धीरे हिम आच्छादन हटने लगा धरातल से, जगी वनस्पतियां अलसाई मुख धोती शीतल जल से। नेत्र निमिलन करती मानो प्रकृति प्रबुद्ध लगी होने, उद्धि लहरियों की अंगड़ाई बार बार जाती सोने। और सिंधु सेज पर धरा वधु अब तनिक संकुचित बैठी सी, प्रलय निशा की हलचल स्मृति में मान किए सी ऐठी सी। देखा मनु ने वह अतिरंजित विजन विश्व का नव एकांत, जैसे कोलाहल सोया हो हिम शीतल जड़ता सा श्रांत। इंद्र नीलमणि महाचषक था सोम रहित उल्टा लटका, आज पवन मृदु सांस ले रहा जैसे बीत गया खटका। वह विराट था हेम घोलता नया रंग भरने को आज, कौन हुआ यह प्रश्न अचानक और कुतूहल का था राज। विश्वदेव सविता या पूषा, सोम मरुत चंचल पवमान, वरुण आदि सब घूम रहे हैं किसके शासन में अमलान। किसका था भ्रूभंग प्रलय सा जिसमें ये सब विकल रहे। अरे प्रकृति के शक्ति चिन्ह से फिर भी कितने निबल रहे। विकल हुआ सा कांप रहा था सकल भूत चेतन समुदाय, उनकी कैसी बुरी दशा थी वे थे विवश और निरुपाय। देव न थे हम और न ये हैं सब परिवर्तन के पुतले, हाँ कि गर्व रथ में तुरंग सा जितना जो चाहे जुतले। महानील इस परम व्योम में अंतरिक्ष में ज्योतिषमान, ग्रह नक्षत्र और विद्युत कण किसका करते थे संधान। छिप जाते हैं और निकलते आकर्षण में खिंचे हुए, तृण विरुद्ध लह लहे हो रहे किसके रस से खिंचे हुए। सिर नीचा कर जिसकी सत्ता सब करते स्वीकार, यहां सदा मौन हो प्रवचन करते जिसका वह अस्तित्व कहां। हे अनंत रमणीय कौन तुम, यह मैं कैसे कह सकता। कैसे हो क्या हो इसका तो भार विचार न सह सकता। हे विराट हे विश्वदेव तुम कुछ हो ऐसा होता भान। मंद्र गंभीर धीर स्वर संयुत यही कर रहा सागर गान। यह क्या मधुर स्वप्न सी झिलमिल सदैव हृदय से अधिक अधीर, व्याकुलता सी व्यक्त हो रही आशा बनकर प्राण समीर। यह कितनी
सुप्रणीय बन गई, मधुर जागरण सी छविमान, और स्मृति की लहरों सी उठती है, नाच रही जो मधुमय तान। जीवन जीवन की पुकार है, खेल रहा है शीतल दाह, किसके चरणों में न तो होता नव प्रभात का शुभ उत्साह। मैं हूं यह वरदान सदृश क्यों लगा गूंजने कानों में, मैं भी कहने लगा मैं रहूं शाश्वत नभ के गानों में। यह संकेत कर रही सत्ता किसकी सरल विकासमयी, जीवन की लालसा आज क्यों इतनी प्रखर विलासमयी। तो फिर क्या मैं जीऊं और भी जीकर क्या करना होगा, देव बता दो अमर वेदना लेकर कब मरना होगा। एक यवनिका हटी पवन से प्रेरित माया पट जैसी, और आवरण मुक्त प्रकृति थी हरी भरी फिर भी वैसी। स्वर्ण शालियों की कलमें थी दूर दूर तक फैल रही, शरद इंदिरा के मंदिर की मानो कोई गैल रही। विश्व कल्पना सा ऊंचा वह सुख शीतल संतोष निनाद, और डूबती सी अचला का अवलंबन मणि रतन निधान। अचल हिमालय का शोभनतम लता कलित सुचि सानु शरीर, निंद्रा में सुख स्वप्न देखता जैसे पुलकित हुआ अधीर। उमड़ रही जिसके चरणों में नीरवता की विमल विभूति, शीतल झरनों की धाराएं बिखराती जीवन अनुभूति। उस असीम नीले अंचल में देख रही, उस असीम नीले अंचल में देख किसी की मृदु मुस्कान, मानो हंसी हिमालय की है फूट चली करती कलगान। शिला संधियों में टकराकर पवन भर रहा था गुंजार, उस दुर्भेद अचल दृढ़ता का करता चारण सदृश प्रचार। संध्या घनमाला की सुंदर ओढ़े रंग बिरंगी छींट, गगन चुंबनी शैल श्रेणियां पहने हुए तुषार किरीट, विश्व मौन गौरव महत्व की प्रतिनिधियों से भरी विभा, इस अनंत प्रांगण में मानो जोड़ रही है मौन सभा। वह अनंत नीलिमा व्योम की जड़ता सी जो शांत रही, दूर दूर ऊंचे से ऊंचे निज अभाव में भ्रांत रही, उसे दिखाती जगती का सुख हंसी और उल्लास अजान, मानो तुंग तरंग विश्व की हिमगिरी की वह सुंदर उठान। थी अनंत की गोद सदृश जो विस्तृत गुह्य वहां रमणीय, उसमें मनु ने स्थान बनाया सुंदर स्वच्छ और वर्णीय। पहला संचित अग्नि जल रहा पास मलिन द्युति रवि कर से, शक्ति और जागरण चिन्ह सा लगा धधकने अब फिर से। जलने लगा निरंतर उनका अग्निहोत्र सागर के तीर, मनु ने तप में जीवन अपना किया समर्पण होकर धीर। सजग हुई फिर से सुर संस्कृति देव यजन की वरमाया, उन पर लगी डालने अपनी कर्ममयी शीतल छाया। उठे स्वस्थ मनु जो उठता है क्षितिज बीच अरुणोदय कांत, लगे देखने लुब्ध नयन से प्रकृति विभूति मनोहर शांत। पाक यज्ञ करना निश्चित कर लगे शालियों को चुनने, उधर वहन ज्वाला भी अपनी लगी धूम पट थी बुनने। शुक डालियों से वृक्षों की अग्नि अर्चियां हुई समिद्ध, आहुति के नव धूम गंध से नभ कानन हो गया समृद्ध। और सोचकर अपने मन में जैसे हम हैं बचे हुए, क्या आश्चर्य और कोई हो जीवन लीला रचे हुए। अग्निहोत्र अवशिष्ट अन्न कुछ कहीं दूर रख आते थे, होगा इससे तृप्त अपरिचित समझ सहज सुख पाते थे। दुख का गहन पाठ पढ़कर अब सहानुभूति समझते थे, नीरवता की गहराई में भग्न अकेले रहते थे। मनन किया करते थे बैठे ज्वालित अग्नि के पास, वहां एक सजीव तपस्या जैसे पतझड़ में कर वास रहा। फिर भी धड़कन कभी हृदय में होती चिंता कभी नवीन, यूं ही लगा बीतने उनका जीवन अस्थिर दिन दिन दीन। प्रश्न उपस्थित नित्य नए थे अंधकार की माया में, रंग बदलते जो पल पल में उस विराट की छाया में। अर्ध प्रस्फुटित उत्तर मिलते प्रकृति सकर्मक रही समस्त,
निज अस्तित्व बना रखने में जीवन आज हुआ था व्यस्त। तप में निरत हुए मनु नियमित कर्म लगे अपना करने, विश्व रंग में कर्म जाल के सूत्र लगे घन को घिरने। उस एकांत नियति शासन में चले विवश धीरे धीरे, एक शांत स्पंदन लहरों का होता ज्यों सागर तीरे। विजन जगत की तंद्रा में तब चलता था सूना सपना, गृहपथ के आलोक व्रत से काल जाल तनता अपना। प्रहर दिवस रजनी आती थी चल जाती संदेश विहीन, एक विराग पूर्ण संस्कृति में जो निष्फल आरंभ नवीन। ध्वल मनोहर चंद्र बिंब से अंकित सुंदर स्वच्छ निशीथ, जिसमें शीतल पवन गा रहा पुलकित हो पावन उद्गिद्ध। नीचे दूर दूर विस्तृत था और मिल सागर व्यथित अधीर, अंतरिक्ष में व्यस्त उसी सा रहा चंद्रिका निधि गंभीर। खुली उसी रमणीय दृश्य में अलस चेतना की आंखें, हृदय कुसुम की खिली अचानक मधु से वे भीगी पाखें। व्यक्त नील में चल प्रकाश का कंपन सुख बजता था, एक अतीन्द्रिय स्वप्न लोक का मधुर रहस्य उलझाता था। नव हो जगी अनादि वासना मधुर प्राकृतिक भूख समान, चिर परिचित सा चाह रहा था द्वंद सुखद करके अनुमान। दिवा रात्रि सा मित्र वरुण की बाला का अक्षय श्रृंगार, मिलन लगा हंसने जीवन के और मिल सागर के उस पार। तप से संयम का संचित बल त्रसित और व्याकुल था आज, अट्टहास कर उठा रिक्त का वह अधीरतम सूना राज। धीर समीर परस से पुलकित विकल हो चला श्रांत शरीर, आशा की उलझी अलकों से उठी लहर मधुगंध अधीर। मनु का मन था विकल हो उठा संवेदन से खाकर चोट, संवेदन जीवन जगती को जो कटुता से देता घोट। आह कल्पना का सुंदर है जगत कितना मधुर होता, सुख सपनों का दल छाया में पुलकित हो जगता सोता। संवेदन का और हृदय का यह संघर्ष न हो सकता, फिर अभाव असफलताओं की गाथा कौन कहां बकता। कब तक और अकेले कह दो हे मेरे जीवन बोलो, किसे सुनाऊं कथा कहो मत, अपनी निधि न व्यर्थ खोलो। तम के सुंदरतम रहस्य हे कांति किरण रंजित तारा, व्यथित विश्व के सात्विक शीतल बिंदु भरे नव रस सारा। आतप तापित जीवन सुख की शांतिमयी छाया के देश, हे अनंत की गणना देते तुम कितना मधुमय संदेश। आह शून्यते चुप होने में तू क्यों इतनी चतुर हुई, इंद्रजाल जननी रजनी तू क्यों अब इतनी मधुर हुई। जब कामना सिंधु तट आई ले संध्या का तारा दीप, फाड़ सुनहली साड़ी उसकी तू हंसती क्यों रही प्रदीप। इस अनंत काले शासन का वह जब उच्च श्रृंखल इतिहास, आंसू ओ तम घोल लिख रही तू सहसा करती मृदुहास। विश्व कमल की मृदुल मधुकरी रजनी तू किस कोने से आती चूम चूम चल जाती, पढ़ी हुई किस टोने से। किस दिगंत रेखा में इतनी संचित कर सिसकी सी सांस, यूं समीर मिस हाँफ रही सी चल जा रही किसी के पास। विकल खिलखिलाती है क्यों तू इतनी हंसी न व्यर्थ बिखेर, तुहिन कणों फैनिल लहरों में मच जावेगी फिर अंधेर। घूंघट उठा देख मुस्काती किसे ठिठकती सी आती, विजन गगन में किसी भूल सी किसको स्मृति पथ में लाती। रज कुसुम के नव पराग सी उड़ान दे तू इतनी धूल, इस ज्योत्सना की अरी बावली तू इसमें जावेगी भूल। पगली हाँ संभाल ले कैसे छूट पड़ा तेरा अंचल, देख बिखरती है मणिराजी अरे उठा बेसुध चंचल। फटा हुआ था नील वसन क्या ओ यौवन की मतवाली, देख
अकिंचन जगत लूटता तेरी छवि भोली भाली। ऐसी अतुल अनंत विभव में जाग पड़ा क्यों तीव्र विराग। या भूली सी खोज रही तू जीवन की छाती के दाग। मैं भी भूल गया हूं कुछ, हाँ स्मरण नहीं होता क्या था। प्रेम वेदना भ्रांति या की क्या, मन जिसमें सुख सोता था। मिले कहीं वह पड़ा अचानक, उसको भी न लुटा देना। देख तुझे भी दूंगा तेरा भाग, न उसे भुला देना। यह दूसरा सर्ग आशा यहां समाप्त होता है। तीसरा सर्ग श्रद्धा। कौन तुम, संस्कृति जलधि तीर तरंगों से फेंकी मणि एक। कर रहे निर्जन का चुपचाप प्रभा की धारा से अभिषेक। मधुर विश्रांत और एकांत, जगत का सुलझा हुआ रहस्य। एक करुणामय सुंदर मौन और चंचल मन का आलस्य। सुना यह मनु ने मधुर गुंजार मधुकरी कासा जब सानंद। किए मुख नीचा कमल समान प्रथम कवि का जो सुंदर छंद। एक झटका सा लगा सहर्ष, निरखने लगे लुटे से। कौन गा रहा यह सुंदर संगीत, कुतूहल रह न सका फिर मौन। और देखा वह सुंदर दृश्य नयन का इंद्रजाल अभिराम। कुसुम वैभव में लता समान चंद्रिका से लिपटा घनश्याम। हृदय की अनुकृति बाह्य उदार, एक लंबी काया उन्मुक्त। मधु पवन क्रीडित जो शिशु साल शोभित हो सौरभ संयुक्त। मिश्रण गांधार देश के नील रोम वाले मेषों के चर्म ढक रहे थे। उसका वपु कांत बन रहा था वह कोमल वर्म। नील परिधान बीच सुकुमार, खुल रहा मृदुल अधखुला अंग। खिला हो ज्यों बिजली का फूल, मेघ वन बीच गुलाबी रंग। आह वह मुख, पश्चिम के व्योम बीच जब घिरते हो घनश्याम। अरुण रवि मंडल उनको भेद दिखाई देता हो छविमान। या कि नव इंद्रनील लघु श्रृंग फोड़कर धधक रही हो कांत। एक लघु ज्वालामुखी अचेत माधवी रजनी में श्रांत। फिर घिर रहे थे घुंघराले बाल, अंश अवलंबित मुख के पास। नील घन शावक से सुकुमार, सुधा भरने को विधु के पास। और उस मुख पर वह मुस्कान, रक्त किशलय पर ले विश्राम। अरुण की एक किरण अमलान, अधिक अलसाई हो अभिराम। नित्य यौवन की छवि से ही दीप्त विश्व की करुण कामना मूर्ति। स्पर्श के आकर्षण से पूर्ण प्रकट करती जो जड़ में स्फूर्ति। उषा की पहली लेखा कांत, माधुरी से भीगी भर मोद। मद भरी जैसे उठे सलज भोर की तारक द्युति की गोद। कुसुम कानन अंचल में मंद पवन प्रेरित सौरभ साकार। रचित परमाणु पराग शरीर खड़ा हो ले मधु का आधार। और पड़ती हो उस पर शुभ्र नवल मधुरा का मन की साध। हंसी का मद विहल प्रतिबिंब मधुरिमा, खेला सदृश्य अबाध। कहा मनु ने नभ धरणी बीच बना जीवन रहस्य निरुपाय। एक उल्कासा जलता भ्रांत शून्य में फिरता हूं असहाय। शैल निर्झर ने बना हतभाग्य, गल नहीं सका जो कि हिमखंड। दौड़कर मिला न जल निधि अंक, आह वैसा ही हूं पाषंड। पहेली सा जीवन है व्यस्त, उसे सुलझाने का अभिमान। बताता है विस्मृति का मार्ग, चल रहा हूं बनकर अनजान। भूलता ही जाता दिन रात, सजल अभिलाषा कलित अतीत। बढ़ रहा तिमिर गर्भ में नित्य, दीन जीवन का यह संगीत। क्या कहूं क्या हूं मैं उद्भ्रांत, विवर में नील गगन के आज। वायु की भटकी एक तरंग, शून्यता का उजड़ा सा राज। एक विस्मृति का स्तूप अचेत, ज्योति का धुंधला सा प्रतिबिंब। और जड़ता की जीवन राशि, सफलता का संकलित अविलंब। कौन हो तुम वसन के दूत, विरस पतझड़ में अति सुकुमार। घन तिमिर में चपला की रेख,
तपन में शीतल मंद बयार। नखत की आशा किरण समान, हृदय के कोमल कवि की कांत। कल्पना की मधु लहरी दिव्य, कर रही मानस हलचल शांत। लगा कहने आगंतुक व्यक्ति, मिटाता उत्कंठा सविशेष। दे रहा हो कोकिल सानद, सुमन को जो मधुमय संदेश। भरा था मन में नव उत्साह, सीख लूं ललित कला का ज्ञान। इधर रह गंधर्वों के देश, पिता की हूं प्यारी संतान। घूमने का मेरा अभ्यास बढ़ा, था मुक्त व्योम तल नित्य। कुतूहल खोज रहा था व्यस्त, हृदय सत्ता का सुंदर सत्य। दृष्टि जब जाती हिमगिरी और प्रसन्न करता, मन अधिक अधीर। धरा की यह सिकुड़न भयभीत, आह कैसी है यह है पीर। मधुरिमा में अपनी ही मौन, एक सोया संदेश महान। सजग हो करता था संकेत, चेतना मचल उठी अनजान। बढ़ा मन में बढ़ा मन, और चले ये पैर शैलमालाओं का श्रृंगार। आंख की भूख मिटी यह देख, आह कितना सुंदर संभार। एक दिन सहसा सिंधु अपार, लगा टकराने नग तल शुद्ध। अकेला यह जीवन निरुपाय, आज तक घूम रहा विश्रब्ध। यहां देखा कुछ बलि का अन्न, भूत हित रत किसका यह दान। इधर कोई है अभी सजीव, हुआ ऐसा मन में अनुमान। तपस्वी क्यों इतने हो क्लांत, वेदना का यह कैसा वेग। आह तुम कितने अधिक हताश, बताओ यह कैसा उद्वेग। हृदय में क्या है नहीं अधीर, लालसा जीवन की निशेष। कर रहा वंचित कहीं ने त्याग, तुम्हें मन में धर सुंदर वेश। दुख के डर से तुम अज्ञात जटिलताओं का कर अनुमान। काम से झिझक रहे हो आज, भविष्यत से बनकर अनजान। कर रही लालिमा, कर रही लीला में आनंद महाचिति। सजग हुई सी व्यक्त, विश्व का उन्मीलन अभिराम। इसी में सब होते अनुरक्त। काम मंगल से मंडित श्रेय, स्वर्ग इच्छा का है परिणाम। तिरस्कृत कर उसको तुम, भूल बनाते हो असफल भवधाम। दुख की पिछली रजनी बीच विकसता सुख का नवल प्रभात। एक पर्दा यह झीना नील छिपाए है इसमें सुख गात। जिसे तुम समझे हो अभिशाप, जगत की ज्वालाओं का मूल। ईश का वह रहस्य वरदान, कभी मत इसको जाओ भूल। विषमता की पीड़ा से व्यस्त, हो रहा स्पंदित विश्व महान। यही दुख सुख विकास का सत्य, यही भूमा का मधु मैदान। नित्य समरसता का अधिकार, उमड़ता कारण जलधि समान। व्यथा से नीली लहरों बीच, बिखरते सुख मणिगण द्युतिमान। लगे कहने मनु सहित विषाद, मधुर मारुत से ये उच्छ्वास। अधिक उत्साह तरंग अबाध, उठाते मानस में सविलास। किंतु जीवन कितना निरुपाय, लिया है देख नहीं संदेह। निराशा है जिसका परिणाम, सफलता का वह कल्पित गेह। कहा आगंतुक ने सस्नेह, अरे तुम हुए इतने अधीर। कहा आगंतुक ने सस्नेह, अरे तुम इतने हुए अधीर। हार बैठे जीवन का दाव, जीतते मरकर जिसको वीर। तप नहीं केवल जीवन सत्य, करुण यह क्षणिक दीन अवसाद। तरल आकांक्षा से है भरा, सो रहा आशा का आह्लाद। प्रकृति के यौवन का श्रृंगार, करेंगे कभी न बासी फूल। मिलेंगे वे जाकर अति शीघ्र, आह उत्सुक है उनकी धूल। पुरातनता का यह निर्मोक, सहन करती न प्रकृति पल एक। नित्य नूतनता का आनंद किए है परिवर्तन में टेक। युगों की चट्टानों पर सृष्टि डाल पद चिन्ह चली गंभीर। देव गंधर्व असुर की पंक्ति अनुसरण करती उसे अधीर। एक तुम यह विस्तृत भूखंड, प्रकृति वैभव से भरा अमंद। कर्म का भोग भोग का कर्म, यही जड़ का चेतन आनंद। अकेले तुम कैसे असहाय यजन कर सकते तुच्छ विचार। तपस्वी आकर्षण से हीन कर सके नहीं आत्म विस्तार। दब रहे हो अपने ही बोझ खोजते भी न कहीं अवलंब।
तुम्हारा सहचर बनकर क्या न उऋण हूं मैं बिना विलंब। समर्पण लो सेवा का सार, सजल संस्कृति का यह पतवार। आज से यह जीवन उत्सर्ग, इसी पद तल में विगत विकार। दया माया ममता लो आज, मधुरिमा मैं लो, मधुरिमा लो अगाध विश्वास। हमारा हृदय रतन निधि स्वच्छ तुम्हारे लिए खुला है पास। बनो संस्कृति के मूल रहस्य, तुम्ही से फैलेगी ये वह बेल। विश्व की सौरभ, विश्व भी सौरभ से भर जाए, सुमन के खेलो सुंदर खेल। और यह क्या तुम सुनते नहीं विधाता का मंगल वरदान। शक्तिशाली हो, विजयी बनो, विश्व में गूंज रहा जयगान। डरो मत, अरे अमृत संतान, अग्रसर है मंगल में वृद्धि। पूर्ण आकर्षण जीवन केंद्र खिंची आवेगी सकल समृद्धि। देव असफलताओं का ध्वंस, प्रचुर उपकरण जुटाकर आज पड़ा है। बन मानव संपत्ति, पूर्ण हो मन का चेतन राज। चेतना का सुंदर इतिहास, अखिल मानव भावों का सत्य, विश्व के हृदय पटल पर दिव्य अक्षरों से अंकित हो नित्य। विधाता की कल्याणी सृष्टि, सफल हो इस भूतल पर पूर्ण। पटें सागर, बिखरें ग्रहपुंज, और ज्वालामुखी हो चूर्ण। उन्हें चिंगारी सदृश सदर्प, कुचलती रहे खड़ी सानंद। आज से मानवता की कीर्ति, अनिल भू जल में रहे न बंद। जलधि के फूटे कितने उत्स, दीप कच्छ डूबे उतराए। किंतु वह खड़ी रहे दृढ़ मूर्ति, अभ्युदय का कर रही उपाय। विश्व की दुर्बलता बल बने, पराजय का बढ़ता व्यापार। हंसाता रहे उसे सविलास, शक्ति का क्रीड़ामय संसार। शक्ति के विद्युत कण जो व्यस्त विकल बिखरे हैं, जो निरुपाय। समन्वय उसका करे समस्त, विजयनी मानवता हो जाए। कामायनी का यह तीसरा सर्ग श्रद्धा यहीं समाप्त होता है।